चैनल इट्स प्रियंका। तो आज हम बनाएंगे इंस्टेंट पोटैटो चिप्स। नो ड्राई नो बॉयल। आप इनका आवाज़ सुन सकते हैं कितना क्रिस्पी है। तो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने 2 मीडियम साइज आलू को ऑलरेडी पील करके रखा है। अब इसको अच्छे से पोंछ लेना है। आलू को अच्छे से पोंछ लिया मैंने। अब इसको पतले पतले करके आलू की स्लाइस बना लेंगे। आलू के चिप्स बनाने के लिए मार्केट में बहुत सारे स्पेशल कटर मिलते हैं, आप चाहे तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो यू कैन सी यहाँ पे मैंने कितने पतले पतले करके आलू की स्लाइस बना लिया है। अब सारे आलू को काट लेंगे। तो सारे आलू को पतले पतले स्लाइस करके काट लिया है मैंने। अब इसको एक एक करके पोंछना है। कोई सूती का कपड़े या टिश्यू पेपर से भी आप पोंछ सकते हैं। इस तरह से पोंछना है, बट एक एक करके सब पोंछने से देर हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, एक टिश्यू या कॉटन के कपड़े से इस तरह से सबको एक साथ में पोंछ लेंगे। तो सब ड्राई हो गया। अब इसको फ्राई करना है। तो फ्राई करने के लिए कढ़ाई पे ऑलरेडी मैं तेल को गरम करके रखा है। अब इसको एक एक करके दे देना है। जब आलू की स्लाइस तेल के अंदर दे देंगे तब फ्लेम को कर देंगे मीडियम। और आपको लगे कि बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है तो आप लो भी कर सकते हैं। इस तरह से फ्राई कर लेंगे। ये जो चिप्स है इंस्टेंट आलू की चिप्स है, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं कि आप आलू को धूप में सुखाएं या बॉईल करें। सिर्फ आलू को स्लाइस करके काटना है और पोंछ के फ्राई करना है। तो इस तरह से हम सब आलू को फ्राई कर लेंगे। हमारा सब आलू की स्लाइस चिप्स बनके तैयार हो गया है। अब इसमें दे देंगे ब्लैक सॉल्ट और थोड़ा लाल मिर्च का पाउडर। तो इसको हल्का हाथों से मिक्स करना है ताकि ये टूटे ना। बहुत ही क्रिस्पी बना है हमारा इंस्टेंट आलू की चिप्स। इसका आवाज़ सुन सकते हैं आप। देखा कितना क्रिस्पी। सो फ्रेंड्स, अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस।